वाटर ओवरफ्लो हो गए तो रास्ता बंद हो जाता है। बंद हो जाता है क्या? 4 व्हीलर के लिए 4 व्हीलर के लिए नहीं आ सकते। 2 व्हीलर भी कभी कभी बंद हो जाती है। वो ऊपर का मंदिर है ना, हाँ हाँ वो मंदिर भी डूब जाता है कभी कभी। हाँ क्या? हाँ, अरे मतलब मैक्स आप कितना लेवल तक ये ट्रैक्टर चला सकते हो? इतने लेवल तक चला सकता है, रिवर्स भी निकाल सकता है मैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टूर आइस। आज हम जाएंगे कुंडमाड़ा वाटरफॉल। ये जो है निगड़ी के फ्लाईओवर से, भक्ति शक्ति का जो फ्लाईओवर है वहाँ से 10 किलोमीटर की दूरी पे है और ये मुंबई पुणे, ओल्ड मुंबई पुणे हाईवे पे पड़ता है। हमको क्या करना है, मेनली सोमटने का जो टोल है उससे पहले ही एक राइट टर्न लेना है। जो यहाँ पे जो राइट टर्न है, यहाँ पे सोमटने फाटा से सोमटने का जो टोल है वहाँ से उससे पहले एक राइट टर्न लेना है। फिर वहाँ से उसी रोड को कंटिन्यू करना है। फिर ये यहाँ से ये रोड जो है ये कंटिन्यू करना है। फिर यहाँ से कंटिन्यू करना है, कंटिन्यू करके फिर ये जो इंद्रायणी रिवर का पैरेलली एक रोड जाता है वहाँ से फिर आप आ सकते हैं कुंडमाड़ा वाटरफॉल को, या फिर किसी को पूछा तो भी वो भी आपको गाइड करेंगे कुंडमाड़ा वाटरफॉल को कैसे जाना है करके।
तो आपका नाम क्या है सर? धनंजय पवार। ये जो कुंडमाला का अभी जो आपने कार लेके आए, ये एक ही रास्ता है क्या? नहीं, इधर से आने के लिए एक ही रास्ता है। एक ही रास्ता है क्या? वाटर ओवरफ्लो हो गए तो तो रास्ता बंद हो जाता है। बंद हो जाता है क्या? 4 व्हीलर के लिए 4 व्हीलर के लिए नहीं आ सकते? 2 व्हीलर भी कभी कभी बंद हो जाती है। वो ऊपर का मंदिर है ना, हाँ हाँ वो मंदिर भी डूब जाता है कभी कभी। हाँ क्या? हाँ, अरे वो आधा मंदिर डूब जाता है। ओके वो डिजाइन दिख रही है ना ऐसी, हाँ, उधर हाँ, तक पानी रहता है। ओके ओके ओके। मतलब ऊपर का कलश हाँ, वो दिखता है। हाँ चलेगा सर, थैंक यू। 4 व्हीलर गाड़ी इधर ही लगाना पड़ता है, ओके। और ये 2 व्हीलर का चालू रहता है। चालू रहता है ज्यादा पानी आएगा तो 2 व्हीलर कभी बंद हो जाता है। क्या? ओके, वो भी बंद हो जाता है। फिर आपको डर नहीं लगता क्या ये ऐसे चल? रोज की आदत ये है। ओके ऐसा है। ओके, चलेगा चलेगा, थैंक यू सर। अभी पानी मतलब मैक्स आप कितना लेवल तक ये ट्रैक्टर चला सकते हैं? कितने लेवल तक चला सकता है? रिवर्स भी निकल सकता है मैं। रात को 2 बजे बोलेगा तो रात को 2 बजे भी रिवर्स निकल सकता है। अरे बाप रे, कितना हमारा कैपेसिटी है। और आपका क्या मतलब है, ये डेली का है? डेली का है, इसलिए